ठीक है, सो नाउ लेट अस स्टार्ट विद द टॉपिक बिकॉज वी आर नाउ 10. ओके, वी कैन स्टार्ट द सेशन बिकॉज वी आर नॉट एक्सपेक्टिंग मोर. आई थिंक इफ यू विल सी दैट वॉट वी हैव डन यस्टरडे, देन लेट मी शो यू. ओके, सो वी हैव डन द फर्स्ट केस ऑफ दैट कॉलिंग पार्ट. ओके, इन द BSM. सो वी वर कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन दिस पर्टिकुलर टॉपिक, दैट इज लोकलाइजेशन एंड कॉलिंग. And regarding localization, we had a talk in the earlier session. And after that, regarding the calling part, we have seen the first case yesterday. Okay, that is mobile terminated call. And it is very, very simple. You don't have to worry about it because, you know, this is just a scenario or this is just a case where a calling, a landline phone, or we can say the fixed network phone, is calling to any mobile station. So that is the only case. Okay, so how it is going through the different modules and what it is doing actually, so that is shown in this particular diagram, nothing else. Okay, so as you can see, the calling station calls from the fixed network. Obviously your landline is a fixed network, it cannot move because it is connected with some wire, no? So your calling station is at one place, so it is connected with the PSTN, that is public switching telephone network. Then your public switching telephone and that your fixed network ka jo hub hai, that will forward the call to GMSC, then it will be checked via HLR, then VLR, then will come back, then will forward to the proper MSC. Maybe multiple MSCs may be there in order to cover the particular area. So maybe 2 or 3 MSCs are there. So your GMSC will forward to that particular MSC. Okay. Then MSC will forward that particular request and will check from the VLR again, and then will forward to the proper, because it has to know the current location of the user. Okay. And after that only it will forward the call, or it will connect the call to the respective BSS. Okay. And you know, in the BSS we have BTS and BSC. Sorry, we have BSC and BTS. Okay, if you'll go in the hierarchy or the thoda sa order mein agar jayenge, so the first your BSC will come, and then afterward BTS will come. Okay, uske baad mein mobile station se call connect hoga and all that we have seen yesterday. Now coming to the next case, that is the second case jisko hum log bolte hain mobile originated call. It is very, very simple. Agar aap log ne wo dekh liya to ye to hamare liye bahut simple hai. As you can see, एक स्लाइड का इसका खाली एक्सप्लेनेशन है. ठीक है, जस्ट नीड टू गो थ्रू. एक बार आप इसको रीड करेंगे, देन यू विल अंडरस्टैंड कि हाँ ये क्या है, इसके अंदर क्या हो रहा है. ठीक है, ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद द सेकंड केस, दैट इज मोबाइल ओरिजिनेटेड कॉल. अ कॉल व्हिच हैज बीन ओरिजिनेटेड फ्रॉम द मोबाइल स्टेशन, एंड दिस मोबाइल स्टेशन वॉन्ट्स टू कॉल एनी फिक्स्ड नेटवर्क फोन, और वी कैन से लैंडलाइन फोन. ओके, सो द केस इज क्लियर. ओके, mobile station is calling to mobile station is calling to a fixed network phone, that is the landline phone. So this is the case. Okay, so your call start from here. Okay, mobile station se call honga, it will connect to the nearest BTS first, then BTS se BSC, dono mila ke aapka bana BSS, it will forward to the proper MSC. MSC will get it checked from the VLR. Okay, and location will be updated, because every time you know, MSC is asking the VLR to update the location and other details. Okay, so this is the, you know, we can say mandatory part. So this is done. Now uske baad mein fir wo usko kya karega, GMSC ko forward karega. So this MSC has forwarded to the GMSC, because unko pata hai, MSC ko pata hai ki humko India se bahar nikalne wala sirf ek hi gate hai. Okay, and that is the GMSC. Okay, matlab gateway of India hai. Okay, if we consider, so in our case we have GMSC, that is Gateway Mobile Services and Switching Center, GMSC. Okay, so your call will be forwarded to the GMSC, then GMSC will forward your call to the fixed network, and we have fixed network it as a PSTN. Okay, after that what will happen, PSTN aapka jo hai, to PSTN kya karega, for example aapka landline phone yahan par baitha hai, theek hai, or your obviously your landline phone is somehow connected with the PSTN. okay, so your PSTN will forward the call to your landline phone. Okay, fir yahan se reply aayega, dekho yahan par apne dekha number 1, then 2, then uske baad mein 3, then 4 uska reply hai, then 5, then 6, then 6 ke baad mein yahan pahunch gaya landline ko, landline se wapas se uska respond aaya 7 8 9 10. okay, कॉल कनेक्ट हो गया, बात शुरू. ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये पूरा मोबाइल ओरिजिनेटेड कॉल है. सी,
हम लोग देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन. इट इज मच सिंपलर टू परफॉर्म अ मोबाइल ओरिजिनेटेड कॉल विच इज कम्पेयर टू द एमटीसी. ठीक है, तो ये खुद भी बोल रहा है बिकॉज एमटीसी से कंपेयर अगर आप करेंगे सो दिस इज वेरी वेरी सिंपल इन विच वी आर नॉट हैविंग सो मेनी झमेलास. ओके, सो यू कैन सी द स्टेप्स आर ऑल्सो वेरी लेस, ऑलमोस्ट हाफ वहाँ पर 17 स्टेप्स में कंप्लीट हुआ था, हमारा कॉल स्टैब्लिश हुआ था. इन दिस केस इट टुक ओनली 10 स्टेप्स. ओके, सो इट इज मच सिंपलर एज कम्पेयर टू द मोबाइल टर्मिनेटेड कॉल दैट इज द प्रीवियस वर्जन. ओके, योर मोबाइल स्टेशन ना, अभी देखो ये एक दो तीन तीन पॉइंट के अंदर पूरा कंप्लीट हुआ. द मोबाइल स्टेशन ट्रांसमिट अ रिक्वेस्ट फॉर अ न्यू कनेक्शन, नंबर वन देख लेते हैं. सो मोबाइल स्टेशन विल ट्रांसमिट अ रिक्वेस्ट टू फॉर अ न्यू कनेक्शन और टू इस्टेब्लिश अ कॉल, ये कनेक्शन डालेगा. तो नंबर वन, स्टेप नंबर वन. उसके बाद में द बी एस एस फॉरवर्ड दिस रिक्वेस्ट टू द एम एस सी, नंबर टू. ठीक है, तो अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपका जो बी एस एस इट विल फॉरवर्ड यूर रिक्वेस्ट टू द अपर अथॉरिटी टू द हायर अथॉरिटी वाया स्टेप नंबर टू. ओके, तो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ तक आपका पहुँच गया. इसके बाद में द एम एस सी देन चेक्स इफ द यूजर इज अलाउड टू सेटअप अ कॉल विद द रिक्वेस्टेड सर्विस और नॉट, दैट इज 3 and 4. बिकॉज आपका वी एल आर के पास में वो इन्फॉर्मेशन है जो कि हमको चाहिए. ठीक है, यूर एम एस सी विल चेक फ्रॉम द वी एल आर दैट दैट दिस पर्टिकुलर यूजर हैज द प्रॉपर और इनफ बैलेंस और नॉट. ठीक है, या दिस पर्सन हैज सब्सक्राइब टू दिस कॉलिंग सर्विसेज और नॉट, और द पर्सन हैज सब्सक्राइब टू द डेटा सर्विसेज और नॉट. ओके, सो ईच एंड एवरी थिंग विल बी चेक्ड फ्रॉम द वी एल आर इन टर्म्स ऑफ नंबर 3 and 4. ये नंबर 3 और 4 उसका रिप्लाई आ गया. तो रिप्लाई आया, चलो भाई ठीक है, ये बंदा कॉल भी कर सकता है, डेटा भी एक्सेस कर सकता है, सारी इन्फॉर्मेशन आ गई. ओके, आफ्टर दैट दैट इज 3 and 4 एंड चेक्स द अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज थ्रू द GSM नेटवर्क एंड इनटू द PSTN नेटवर्क. अभी भाई साहब यहाँ पर क्या चेक करेंगे, आफ्टर क्लेरिफाइंग ऑल दैट, यहाँ के दिस पर्टिकुलर मोबाइल स्टेशन इज हैविंग इज एलिजिबल टू मेक अ कॉल, इज एलिजिबल टू यूज द डेटा कनेक्शन एंड ऑल दैट एवरीथिंग इट हैज. ओके, सब कुछ हो गया ना. उसके बाद में सेकेंड पार्ट क्या चेक करेंगे, यूर एम एस सी विल चेक कि भाई ये कॉल कनेक्ट करने के लिए हमारे पास में अवेलेबल रिसोर्सेज है कि नहीं. ठीक है, तो वो क्या करेगा, चेक करेगा. तो स्टेप नंबर 5 आके जाएंगे हम लोग, स्टेप नंबर 5 पे जाएंगे, स्टेप नंबर 6 पे जाएंगे. तो PSTN तक पहुंच गए आप लोग. तो एम एस सी ने 6, ठीक है, तो MSC ने पूछा GMSC को, GMSC ने पूछा PSTN को, PSTN बोलेगा हाँ ठीक है चलो अवेलेबल है और मैं ये बंदा मेरे नेटवर्क में है, फिर उसका कॉल कनेक्ट करेंगे. तो अब इसका कॉल कनेक्ट हुआ, यहाँ से कॉल पहुँचा. अब ये बंदे ने जैसे ही फ़ोन उठाया, ठीक है, जैसे ही फ़ोन उठाया तो यहाँ से रिप्लाई आया PSTN को, PSTN से GMSC को नंबर 7, GMSC से आएगा रिप्लाई MSC को, दैट इज स्टेप नंबर 8. Then MSC से reply आया number 9, okay, number 9, and then BSC will reply to the MS, and call will connect, okay, from step number 10, last में आपका call connect होगा, ठीक है? So this is the second case, देखते हैं आगे और क्या लिखा हुआ है, एक last line, if all resources are available, the MSC sets up a connection between the mobile station and the fixed network. ओके, सो दिस इज आर मोबाइल स्टेशन एंड दिस इज आर फिक्स नेटवर्क. तो फिक्स नेटवर्क हमारा ये वाला है, ठीक है, तो दोनों के बीच में कॉल हमारा ऐसे एस्टेब्लिश होगा. ठीक है, तो दिस इज द सेकंड केस ऑफ कॉलिंग इन द GSM सिस्टम, दैट इज ग्लोबल सिस्टम फॉर मोबाइल कम्युनिकेशन सिस्टम, इन विच द फर्स्ट केस वी हैव सीन इज MTC मोबाइल टर्मिनेटेड कॉल, द सेकंड केस इज मोबाइल ओरिजिनेटेड कॉल. ओके, द MTC इज क्वाइट कॉम्प्लेक्स, और वी कैन से क्वाइट यू नो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा है एज कम्पेयर टू द मोबाइल ओरिजिनेटेड कॉल. ओके, समझे आप लोग को, ये कुछ ज़्यादा इसके अंदर वो नहीं है, खाली देखो 4 ब्लॉक्स है इसके अंदर और जैसा हम लोगों ने वो समझे थे वैसा ही है. तो आई होप आप लोग को ये समझा हो. समझ में आ रहा है कि नहीं, एवरीवन प्लीज लेट मी नो.
द फर्स्ट केस जो हम लोग ने डिस्कस किया था इट वॉज एम टी सी एंड दिस इज द सेकेंड केस दैट इज एम ओ सी मोबाइल ओरिजिनेटेड कॉल। एम टी सी मोबाइल टर्मिनेटेड, ऐसा कॉल जो कि मोबाइल पे जाके टर्मिनेट हो रहा हो। एम ओ सी मोबाइल ओरिजिनेटेड कॉल, ऐसा कॉल जो कि मोबाइल से ओरिजिनेट हो रहा हो। ओके सो दीज आर दी टू केसेस। ओके वी हैड अ डिस्कशन अबाउट दीज टू केसेस अंडर द कॉलिंग पार्ट ऑफ जी एस एम। ओके नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट दैट इज हैंडओवर। ओके सो चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये वाला पार्ट कंप्लीट करने के बाद में चलते हैं अभी हैंड ओवर पे। नो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट टॉपिक अंडर जी एस एम। ओके तो हैंड ओवर जैसे हम लोग कंप्लीट करेंगे सी फर्स्ट ऑफ ऑल विल सी व्हाट आर द रीजन बिहाइंड दी हैंड ओवर, क्यों हैंड ओवर करते हैं। देन दीज आर दी फोर पॉसिबल हैंड ओवर सिनेरियोस ओके इन जी एस एम विच आर पॉसिबल। सो विल गो थ्रू ऑल दोज फोर विद द हेल्प ऑफ द डायग्राम एज यू कैन सी इन फ्रंट ऑफ यू। देन विल कम टू द सिक्योरिटी पार्ट इन द नेक्स्ट लेक्चर। ओके सो सिक्योरिटी इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, सिक्योरिटी हमारा दो लेक्चर में कम्प्लीट हो जाएगा ऑल थ्री एल्गोरिथम एंड देन विल स्टार्ट विद द जी पी आर एस। ओके सो यहाँ पर हम लोग का जाके जी एस एम कम्प्लीट होगा। ओके सो लेट अस स्टार्ट विद द हैंड ओवर पार्ट। ओके तो फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रॉम योर साइड एनी वन हैज एनी आइडिया अबाउट द हैंड ओवर, कि किसी को कुछ भी आइडिया हैंड ओवर के बारे में? एनीवन जो आप लोग को आता है वो बोलो, जो आपको समझा है वो बोलो। हैंडओवर कभी नाम सुना होगा तो वो भी बोलो, कुछ टाइप्स पता होंगे तो वो भी बोलो। क्या होता है कुछ आइडिया अगर होगा इसके बारे में, कभी सुना होगा तो भी आप लोग बोल सकते हैं, बट एटलीस्ट द थिंग इज दैट यू मस्ट स्पीक। आई एम वेटिंग। एनीवन? नो आइडिया। साकिब हैंडओवर नहीं बता? चलो ठीक है, एक्सक्यूज। ओके सो नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द हैंडओवर। ओके एज आई टोल्ड यू दैट कि वी आर हैविंग मल्टीपल सेल्स एंड वी आर हैविंग यू नो नंबर ऑफ सेल्स इन विच द यूजर्स और द मोबाइल स्टेशन आर रोमिंग हेयर एंड देयर। ओके सो इन दैट केस वॉट हैपन्स वेन आई एम यू नो आई एम इन माई एरिया राइट नाउ आई एम इन पनवेल एरिया। ओके राइट नाउ आई एम इन खारगा, सॉरी आई एम इन पनवेल, दैट इज अपना कॉलेज का जो एरिया है उसमें हूँ मैं। ठीक है ना, अभी मैं यहाँ से मूव होता हूँ, मैंने आपको काफ़ी बार एग्जाम्पल भी दिया हूँ इसके एंड आई थिंक यू पीपल नो अबाउट, बट आई थिंक कोई बोल नहीं रहा है। तो इफ आई एम मूविंग फ्रॉम वन लोकेशन टू अनदर लोकेशन देन वॉट हैपन्स यू नो मे बी इट इज पॉसिबल दैट के राइट नाउ आई एम इन दिस एरिया, आई एम इन दिस एरिया, सो आई एम इन दिस सेल नंबर वन फॉर एग्जाम्पल। एक सेकेंड, ठीक हाँ है चालू। ओके सो सपोज आई एम इन सेल नंबर वन राइट नाउ। ओके बिकॉज आई डोंट हैव पेन टेबलेट राइट नाउ, सो मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ, मैं आपको जस्ट ऐसे ही एक्सप्लेन करूंगा। ओके सो वी आर टॉकिंग एंड वी आर जस्ट डिस्कसिंग अबाउट दी हैंड ओवर। ओके सो राइट नाउ आई एम इन सेल नंबर वन राइट ओके इन दिस एरिया एंड आई एम मूविंग टू सेल नंबर टू। ओके आई एम मूविंग टूवर्ड्स दी मुंबई। ओके सो आई एल बी पासिंग थ्रू, पहले मुझे रास्ते में जो पड़ेगा वो खांदेश्वर से होते हुए, ठीक है, आई एम गोइंग बाय ट्रेन देन माई आई एल बी गोइंग वाया खांदेश्वर, देन होते हुए फिर मैं बेलापुर खारघर पहुंचूंगा, खारघर से फिर बेलापुर एंड ऑल दैट बीच में मुझे रास्ते। तो जैसे जैसे मैं एरिया कवर करते जाता हूँ तो इन दैट केस व्हाट हैपन्स आई एम शिफ्टिंग यू नो आई एम मूविंग फ्रॉम वन सेल टू अनदर सेल देन फ्रॉम अनदर टू अनदर सेल, ऐसे सेल नंबर वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर और मुंबई पहुँचते पहुँचते मैं पहुँच गया सेल नंबर फाइव में। ओके सो केस क्या हो रहा है, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड कि यू नो एंड आई एम कम्युनिकेटिंग विद समवन एल्स। ओके मैं ट्रैवलिंग करते करते किसी में बात भी कर रहा हूँ, ठीक है। सो जब मैं कैसे किसी से कम्युनिकेट कर रहा हूँ और मैं सेल नंबर वन में था, अब मैं चलते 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 मैं सेल नंबर वन से सेल नंबर टू में एंटर किया। ठीक है, देन व्हाट विल हैपन, व्हाट विल हैपन यू नो ईच एंड एवरी सेल हैज अ बीटीएस। ओके दैट इज अ टावर, वी कैन से इन सिंपल वर्ड वी कॉल इट एज अ टावर। ओके द वन स्टेशन व्हिच इज कनेक्टेड टू ऑल द मोबाइल स्टेशन इन दैट पर्टिकुलर सेल। ओके लेट मी शो,
हूँ अगर क्या हमेशा माइसेस चालू कर देता हूँ। मेरा व्हाइट बोर्ड का है। एक सेकेंड। ओके सो मैं ये बोल रहा था कि ओके सो ये मेरे पास में एक सेल है, ठीक है। मेरे पास में दूसरा सेल है जो से उससे कनेक्टेड है, ठीक है, इससे कनेक्टेड है। तो मैं यहाँ से मेरी अपनी जर्नी स्टार्ट किया हूँ, ठीक है। अब मैं मूविंग फ्रॉम दिस पर्टिकुलर लोकेशन, दिस इज सेल नंबर वन, दिस इज सेल नंबर टू, दिस इज सेल नंबर थ्री अगेन, ठीक है। तो चलो तीन सेल तक हम लोग जाते हैं, ठीक है। ऐसा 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 कुछ नहीं है कि ये सेल छोटा है, ये बड़ा है, उससे बड़ा है, ऐसा कुछ नहीं है। बस मैं हाथ से अपने माउस से ड्रॉ कर रहा हूँ, सो थोड़ा सा अनइवन है। ओके सो आई हैव स्टार्टेड माई जर्नी फ्रॉम दिस पर्टिकुलर सेल। ओके आई वॉज इन दिस सेल राइट, मतलब राइट नाउ। सो आई स्टार्ट ट्रेवलिंग फ्रॉम सेल नंबर वन। ओके सो आई वॉज कनेक्टेड टू द बी टी एस। ओके देर इज अ टावर कॉल्ड एज अ बी टी एस एंड यू नो वॉट इज बी टी एस। ओके सो देर इज अ बी टी एस दैट इज बेस्ड ट्रांसीवर स्टेशन। ओके सो दैट बी टी एस वॉज यू नो आई वॉज कनेक्टेड थ्रू दैट बी टी एस ओनली। ओके एंड ऑल द इन्फॉर्मेशन ऑफ माइंड वॉज देर इन द बी टी एस ओनली। ओके सो वैन आई स्टार्टेड माई जर्नी फ्रॉम दिस सेल नंबर वन, सो आई वॉज कनेक्टेड टू द बी टी एस नंबर वन। ओके सो दिस इज बी टी एस नंबर वन एंड यहाँ पर आपको एक दूसरा टावर मिलेगा जिसका नाम रहेगा बी टी एस नंबर टू। ओके सो दिस इज बी टी एस नंबर टू। ओके अगेन वी हैव द थर्ड सेल इन विच देर इज अ बी टी एस एंड ऑल एंड यू ऑल्सो नो दैट इन ईच एंड एवरी सेल वी हैव अ बी टी एस। ओके सो दिस इज बी टी एस थ्री। ओके एंड फॉर एग्जाम्पल इन सारे तीनों के तीनों बी टी एस को कवर करने के लिए, इन तीनों बी टी एस को कवर करने के लिए एक है बी एस सी। एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको मैं, ठीक है। दिस इज बी एस सी और ऐसे ऐसे हमारे पास में और भी बी एस सीज हैं। ऐसे हमारे पास में एक और बी एस सी है, एक ऐसा और बी एस सी है, ऐसा और बी एस सी है और ये सारे बी एस सी, ये एक दो तीन चार जितने भी चार बी एस सी है, ये सारे बी एस सी को कवर करने के लिए हमारे पास में एक एम एस सी है, ठीक है। तो जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड द हायरार्की, बिकॉज आपको मैं हेड ओवर समझा रहा हूँ तो थोड़ा सा आप लोग थोड़ा फोकस करेंगे तो खुद समझ जाएंगे। ओके सो आई स्टार्टेड माई जर्नी फ्रॉम सेल नंबर वन। ओके सो मैं मूव करते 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 मैं दूसरे सेल में एंटर हो गया। अब जैसे ही मैं यहाँ पर आऊंगा तो आप लोग को थोड़ा सा कॉल में फ्लक्चुएशन लगाऊंगा, थोड़ा सा आपको मतलब डिस्टरबेंस लगाऊंगा, थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आएगी। हाँ आवाज़ नहीं आ रही है, हाँ दोबारा बोलो, ऐसा समथिंग कुछ ऐसा दिखेगा। फिर बाद में कॉल वापस आपका स्टेबल हो जाता है, ठीक है। ये इतना नेग्लिज मतलब इतना जिसको हम लोग बोलेंगे नेग्लिजिबल है कि इसको हम लोग मतलब के इवन हम लोग उसको महसूस भी नहीं करते, मतलब कि हाँ चलो ठीक है, कोई थोड़ा सा नेटवर्क इशू रहेगा बट हम लोग सेल सेल चेंज कर लेते हैं और हम लोग को पता ही नहीं चलता है, ठीक है। सो दिस इज बिकॉज ऑफ दी चेंजिंग ऑफ द बी टी एस। ओके सो नो वॉट विल हैपन एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट, आई वॉज कनेक्टेड विद दिस पर्टिकुलर बी टी एस। ओके सो माई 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 बी टी एस नंबर वन वॉज हैंडलिंग ऑल दी इंफॉर्मेशन वॉज हैंडलिंग ऑल द इन्फॉर्मेशन ऑफ माइंड। ओके सो वेन आई मूव फ्रॉम सेल नंबर वन टू सेल नंबर टू देन वॉट विल हैपन, माई बी टी एस वन विल हैंड ओवर ऑल माई इन्फॉर्मेशन टू द बी टी एस नंबर टू बिकॉज राइट नाउ आई एम एंटरिंग इन टू द सेल नंबर टू। ओके सो माई इन्फॉर्मेशन अभी मेरी इन्फॉर्मेशन जो जो अभी करंट इन्फॉर्मेशन है वो किसके पास में आ गई, इस बी टी एस के पास में आ गई, ठीक है। तो मेरा ये वाला बीटीएस हैंडल कर रहा है, ठीक है। मतलब मेरे कॉल को कितना ड्यूरेशन हुआ और ये वो जितने भी इन्फॉर्मेशन है वो इसके पास में आ गई। अभी ये हैंडलिंग कर रहा है। अब मैं इधर मूव हो रहा हूँ, घूम रहा हूँ, मैं इसके सेल में घूम रहा हूँ, घूमते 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 मैं वापस से इसके एज पे आ गया, ठीक है। अब जैसे ही मैं किसी और सेल में एंटर किया तो जैसे ही एंटर करूंगा सो दिस पर्टिकुलर बीटीएस टू विल हैंड ओवर ऑल माई इन्फॉर्मेशन टू द बी टी एस नंबर थर्ड बिकॉज राइट नाउ आई एम एंटरिंग इन टू द बी टी एस थ्री। ओके सो ये मेरी इन्फॉर्मेशन अब इसने क्या किया, हैंड ओवर कर दिया और दे दिया भाई साहब सेल नंबर थ्री के बी टी एस को, जो कि जिसका नाम है बी टी एस थ्री। ओके सो मेरी इन्फॉर्मेशन इसके पास में, अब यहाँ जाके मेरा कॉल हुआ कनेक्ट, मतलब सॉरी कॉल हुआ मेरा डिस्कनेक्ट। ओके यहाँ पे मेरा कॉल डिस्कनेक्ट हो गया, ठीक है। अब कॉल डिस्कनेक्ट हो गया, अभी मैं यहाँ पर हुआ तो सोचो कि यहाँ से यहाँ जाने के लिए जो प्रोसेस हुआ, जो सारी मेरी जो मेरी इन्फॉर्मेशन थी, जो मेरा इन्फॉर्मेशन थी वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से यहाँ चली गई, ठीक है। फिर वो इन्फॉर्मेशन बी टी एस टू ने वो इन्फॉर्मेशन बी टी एस टू ने बी टी एस थ्री को हैंड ओवर किया, ठीक है। सो ये जो प्रोसेस है आपका, जिसके अंदर आपकी इन्फॉर्मेशन और आपकी आपकी सारी बातें आपके बी टी एस एक दूसरे को हैंड ओवर करते हैं, ठीक है। सो दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज हैंड ओवर प्रोसेस। ओके एंड वी आर हैविंग यू नो फ्यू रीजन्स ऑल्सो आई एम गोइंग टू मैंशन, एक्चुअली आई हैव ऑलरेडी मैंशन दोज रीजन्स इन माई स्लाइड्स। ओके विल गो थ्रू दोज पॉइंट
एंड वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड. ओके, आई होप दैट कि आप लोगों को ये सिनेरियो थोड़ा समझ में आया होगा. ओके, अच्छा, एक केस ऐसा भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी ऐसा, बिकॉज फॉर एग्जाम्पल आई एम ट्रेवलिंग टू माई नेटिव प्लेस. ओके, मैं अपने गाँव जा रहा हूँ, ठीक है. सो सबसे पहले तो मैं यहाँ से निकला, फिर मैं जाहिर बात है अब यहाँ से निकलते नहीं. फॉर एग्जाम्पल मैंने अगर सी एस टी से ट्रेन अगर पकड़ा तो वहाँ से ट्रेन चलेगी सीधा थाना, कल्याण एंड सो ऑन. तो आई विल बी चेंजिंग माई सेल्फ एज वेल एज आई विल बी चेंजिंग माई दिस पर्टिकुलर बी एस सी. तो बी एस सी भी चेंज हो जाएगा मेरा, एम एस सी भी चेंज हो जाएगा मेरा, ठीक है. सो मेरा मैं ट्रैवल कैसे कर रहा हूँ देखो, ठीक है. तो क्या क्या चेंज होते जाएगा और मैं इन्फॉर्मेशन कैसे हैंड ओवर. सो जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट दीज आई नो मिलियंस ऑफ पीपल्स आर ट्रैवलिंग हेयर एंड देयर. ओके, मिलियंस ऑफ पीपल्स आर ट्रैवलिंग हेयर एंड देयर. सो आई नो सेल्स को कितनी इन्फॉर्मेशन की हैंड ओवर करना होगा. नो देर इज अज रिक्वायरमेंट ऑफ हैंड ओवर इन द जी एस एम, दैट इज द ग्लोबल सिस्टम फॉर मोबाइल कम्युनिकेशन. ठीक है, देर इज अज रिक्वायरमेंट. अगर हैंड ओवर नहीं करेंगे तो आपका तो कनेक्शन वहीं पर डिस्कनेक्ट. सेल से बाहर निकले आपका डिस्कनेक्ट, सेल से बाहर निकले डिस्कनेक्ट, फिर दूसरे सेल में जाओ. पहले ऐसा होता था, इसका हम लोग ने दो कैटेगरीज में हम लोग ने रखते थे पहले, लेकिन अब हमारे पास में टेक्नोलॉजी जीएसएम की ऐसी है कि नाउ द थिंग्स आर वेरी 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 स्मूथ. ओके, यू नो अर्लियर इट वाज लाइक सॉफ्ट हैंड ओवर एंड हेड सॉरी हार्ड हैंड ओवर. ओके, तो ऐसे दो टाइप्स के हैंड ओवर पहले बोले जाते थे. इसके अंदर क्या होता था, अच्छा, अर्लियर अर्लियर डेज में ये होता था कि अगर आप सेल नंबर वन सेल नंबर टू में जा रहे हो तो आपका कॉल डिस्कनेक्ट हो गया, ठीक है. फिर आप सेल नंबर टू में गए, फिर आपको नेटवर्क शो करेगा, आपके मोबाइल में नेटवर्क शो करेगा, फिर आप कॉल करेंगे दोबारा, फिर कॉल कनेक्ट होगा, ठीक है. बट नाउ अभी वो क्या है, आपके जो क्या बोलेंगे जो कनेक्शन है वो कनेक्शन को ब्रेक करने के बजाय उसको कंटिन्यू किया जाता है. सो दीज थिंग्स आर यू नो मूव फ्रॉम वन बीटीएस टू अनदर बीटीएस. सो दैट इज द हैंड ओवर विच इज परफॉर्म्ड ओवर हियर इन ऑर्डर टू कंटिन्यू यूजिंग योर सर्विसेज. ओके, आपकी आपकी सर्विसेज डिस्कनेक्ट नहीं होंगी, आप कंटिन्यूली आप अपनी सर्विसेज को यूज करते रहेंगे. ओके, आते हैं हम लोग अपनी स्लाइड पर. ओके, विल जस्ट लर्न अबाउट सम ऑफ द पार्ट ऑफ द हैंड ओवर. ओके, बिकॉज ये छोटा सा टॉपिक है एंड वी कैन इजीली कवर इन 15 मिनट्स में हम लोग कवर कर सकते हैं. ओके, तो अभी ये वाला जो सिनेरियो आप लोग ने समझा उसको दिमाग में रखते हुए नाउ वी हैव टू प्रोसीड विद द हैंड ओवर टॉपिक. सो सेल्यूलर सिस्टम, अगर हम लोग एग्जाम्पल बात करें, जो हम लोग सेल की बात करें, तो सेल्यूलर सिस्टम रिक्वायर्स हैंड ओवर प्रोसीजर्स. ओके, ए सिंगल सेल डू नॉट कवर द होल एरिया. मैं आपको जस्ट खाली रीड करके बता रहा हूँ, हालांकि आप लोग एक बार पढ़ेंगे तो आप लोग खुद समझ जाएंगे आराम से, ठीक है. बिकॉज एक एरिया अगर आपका सिंगल है, एक सिंगल सेल है विच कैन नॉट कवर द होल एरिया, ठीक है, पूरे एरिया को कवर नहीं कर सकता. जैसे कि एग्जाम्पल यहाँ मैंने मेंशन किया हूँ, जस्ट ट्राई टू फोकस ऑन दैट पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन दैट ओनली अप टू 35 किलोमीटर अराउंड ईच एंटीना ऑन द कंट्री साइड. That is the case of the countryside. गाँव का एरिया है दूर, जहाँ पर देखो ना दूर दूर छोटा सा एक गाँव है, फिर बाद में थोड़ा एक गाँव है. तो अगर ऐसा कम डेंसिटी वाला एरिया है सो दैट अगर कभी दैट काइंड ऑफ एरिया है सो इट कैन कवर वन एंटीना वन बी टी एस कैन कवर अराउंड 35 किलोमीटर्स का पूरा डिस्टेंस एक कवर कर सकता है, ठीक है, अगर कंट्री साइड के आसपास का एरिया है तो. और सम एंड सम 100 मीटर्स इन द सिटीज. देखो कहाँ 35 किलोमीटर और कहाँ सम 100 मीटर्स इन द सिटी. वाई सो, बिकॉज इन सिटीज वी आर हैविंग मच मोर डेंसिटी, यू नो नंबर ऑफ यूजर नंबर ऑफ मोबाइल स्टेशन आर मोर एज कम्पेयर टू द कंट्री साइड. ठीक है, तो गाँव में बहुत लोग कम होते हैं, अभी गाँव में बहुत लोग हो गए, ठीक है, वो अलग बात है. बट सोचो कि गाँव में बहुत कम लोग होते हैं, आबादी कम है, इसके लिए मोर एरिया कैन बी कवर्ड. एज यू ऑल्सो नो, आपने देखा होगा, हम लोग ने इसके पहले टॉपिक किया है सेल ब्रीथिंग एंड सेल श्रिंकिंग. ठीक है, जहाँ पर अगर नंबर ऑफ मोबाइल स्टेशन अगर कम है तो आपका जो सेल है, सेल क्या करेगा, ब्रीथ करेगा और मोर एरिया इट विल ट्राई टू कवर मोर एरिया. ठीक है, और जहाँ पर उसको नंबर ऑफ मोबाइल यूजर अगर ज्यादा हो जाएंगे तो क्या करेगा, अपने आप को श्रिंक करेगा, सो दैट इट कैन प्रोवाइड द सर्विसेज टू द पर्टिकुलर नंबर ऑफ यूजर्स ओनली. ठीक है, तो उसको अपने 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 सेल को श्रिंक करेगा, श्रिंक करके उतने लोगों को ही प्रोवाइड करेगा. ठीक है, अगर नंबर ऑफ यूजर्स ज्यादा होते हैं तो. सो दिस इज द यू नो आइडियल केस, और वी कैन से जस्ट अ फिगर दैट ओनली 35 किलोमीटर्स अराउंड ईच एंटीना और अराउंड ईच बी टी एस कैन बी कवर्ड इन द कंट्री साइड एरियाज एंड सम 100 मीटर्स इन द सिटीज. ओके, द स्मॉलर द सेल साइज एंड द फास्टर द मूवमेंट ऑफ मोबाइल स्टेशन थ्रू द सेल मोर हैंड ओवर्स ऑन ऑफ ऑनगोइंग कॉल्स आर रिक्वायर्ड. एज आई टोल्ड यू दैट कि वी आर हैविंग मिलियंस ऑफ यूजर राइट नाउ. ओके, सो हाउ मच हैंड ओवर इज रिक्वायर्ड, यू कैन जस्ट इमेजिन. ओके,
तो यहाँ से एक सेल से दूसरे सेल में, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, और वैसे ही हजारों लोग कर रहे हैं एक साथ में, तो उन हजारों लोगों का हैंडओवर एक साथ में करना है। सो सी द रिक्वायरमेंट। ओके, सो दिस ऑनगोइंग कॉल के जो हैंडओवर्स के रिक्वायरमेंट है ये बहुत सारी है। ठीक है, तो एक ये पॉइंट, हैंडओवर शुड नॉट कॉज अ कट ऑफ। देखिए, अगर हैंडओवर कर रहे हैं हम लोग, बिकॉज इफ यू आर परफॉर्मिंग दी हैंडओवर देन देर शुड नॉट बी ब्रेक इन द सर्विसेज। ओके, या उसमें मतलब डिसकंटिन्यूटी नहीं आना चाहिए आपके सर्विसेज में। अगर डिसकंटिन्यूटी आ गई तो फिर हैंडओवर ही कहाँ रहा, फिर हैंडओवर तो रहा नहीं फिर। ओके, सो हैंडओवर शुड नॉट कॉज अ कट ऑफ, ऑल्सो कॉल्ड कॉल ड्रॉप, जिसे हम लोग अपनी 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 लैंग्वेज में बोलते हैं, अभी कॉल डिस्कनेक्ट हुआ या कॉल ड्रॉप हो गया, एंड देन अगेन यू विल ट्राई टू कॉन्टैक्ट। ओके, आप जा रहे हो और बीच में अचानक आपको नेटवर्क का इशू आया, नेटवर्क का इशू आया। तो अच्छा, वो जो होता है वो कभी कभी ज़्यादा डेंसिटी की वजह से और ज़्यादा यूजर्स की वजह से भी होता है। ठीक है, तो उसके अंदर कभी कभी केस में कंसिडर हो जाता है। तो हम लोग ट्रैवल कर रहे हैं और ट्रैवल में हमारा कॉल शुरू है, कॉल कंटिन्यू है, हमारा कॉल एक सेल से दूसरे सेल में, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, हम लोग मूव करते जा रहे हैं, एंड वी आर नॉट इवन यू नो जस्ट थिंकिंग दैट वी आर चेंजिंग द सेल, एंड द हैंड ओवर इज बींग डन बाय द जीएसएम, एंड वी इवन डोंट नो के भी हमारा हैंड ओवर होते जा रहा है, हमारे सेल, हम लोग सेल चेंज कर रहे हैं और हैंड ओवर होते जा रहे हैं। ठीक है, जीएसएम एम्स एट मैक्सिमम हैंड ओवर ड्यूरेशन ऑफ 60 मिली सेकेंड। ठीक है, तो ये उसका ड्यूरेशन है, दिस इज द आइडियल केस। कमिंग टू द बेसिक रीजन फॉर हैंड ओवर, यहाँ नीचे मैंने लिखा हूँ बेसिक रीजन उसकी। तो ये तो एकदम कॉमन इन्फॉर्मेशन है। यू नो समटाइम्स आई यू नो एड सम ऑफ द स्लाइड और सम इन्फॉर्मेशन आई मेंशन कॉज फॉर जस्ट फॉर यू पीपल्स ओनली, सो दैट यू विल गेट देन सम मटेरियल टू राइट इन द एग्जामिनेशन। थोड़ा आपको कुछ पॉइंट्स मिले, थोड़ा आपको कुछ डेटा मिले, सो दैट यू कैन राइट इन एग्जामिनेशन बाई लुकिंग एट अ पर्टिकुलर स्लाइड। ओके, सो द मोबाइल स्टेशन मूव्स आउट ऑफ द रेंज ऑफ द बीटीएस और अ सर्टेन एंटीनाज ऑफ द बीटीएस रिस्पेक्टिवली। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे अपने इसके, कि एक सेल है आपका, ठीक है, तो आपका जो मोबाइल यूजर है तो इट मूव्स आउट फ्रॉम वन सेल टू अनदर सेल। ठीक है, तो वही एक फर्स्ट पॉइंट में उसने यही बोला है। ठीक है, तो ये वाला बीटीएस छोड़ के ये वाले बीटीएस को चलेगा, बिकॉज उसको ट्रैवल करना है। द रिसीव सिग्नल लेवल डिक्रीजेस कंटिन्यूसली अंटिल इट फॉल्स बिलो द मिनिमल रिक्वायरमेंट फॉर द कम्युनिकेशन। होता है ना, आप जा रहे हो, जा रहे हो, जा रहे हो, आपका नेटवर्क कम होते जा रहा है, होते जा रहा है, होते जा रहे, बिकॉज यू नो यू आर गोइंग अवे, यू आर गोइंग अवे फ्रॉम द बीटीएस, दैट इज फ्रॉम द एंटीना, फ्रॉम द टावर, यू आर गोइंग अवे। ओके, सो द जो जो आपका सिग्नल्स आते हैं वो सिग्नल्स कम होते होते जाएंगे। ठीक है, और एक टाइम पे ऐसा आएगा कि बहुत कम हो जाएंगे, और फौरन फिर आप जैसे ही दूसरी जगह एंटर करेंगे, दूसरे सेल में एंटर करेंगे, तो हैंडओवर की वजह से आप वापस से कनेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, लेकिन क्या हो रहा है एक्चुअल में, रिक्वायरमेंट देखो पहले। द एरर रेट में ग्रो ड्यू टू इंटरफेरेंस ऑल्सो। ठीक है, अच्छा, कभी कभी होता है कि भी हैंडओवर नहीं हो पाता है या क्योंकि इंटरफेरेंस की वजह से भी। ठीक है, हो सकता है उसमें आसपास में कुछ ऐसी फील्ड्स है जिसकी वजह से जो हमारी, जो हमको एकदम वीक सिग्नल मिल रहा था वो भी नहीं मिलेगा। ठीक है, तो वो उसको और डिस्टॉर्ट कर देगा, एंड ऑल दीज इफेक्ट्स में डिमिनिश द क्वालिटी ऑफ द रेडियो लिंक। सो वी हैव दिस पर्टिकुलर वन, दैट इज वाइड इंफ्रास्ट्रक्चर यू नो मे डिसाइड दैट द ट्रैफिक इन द सेल इज टू हाई एंड शिफ्ट सम मोबाइल स्टेशन टू अदर सेल्स विद अ लोअर लोड। जैसे मैंने आपको बताया कि आपका सेल ब्रीथिंग होता है और सेल श्रिंकिंग होता है। ठीक है, अगर फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर नंबर ऑफ यूजर कम है, देखो जैसे मैं आपको अभी हाथ से बता रहा हूँ, ये आपके दो सेल्स हैं। ठीक है, थीके? अभी आपके दो सेल्स के अंदर यहाँ पर नंबर ऑफ यूजर्स कम है, तो ये क्या करेगा, ये थोड़ा सा क्या करेगा, अपने आप को ब्रीथ करवाएगा। ठीक है, अपने आप को ब्रीथ करवा के अपना एरिया बड़ा कर लेगा, और इस पर्टिकुलर सेल के अंदर जो कुछ मोबाइल स्टेशन है उनको भी सर्विस वो प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होगा, तो आपका आपका मतलब के सेल ब्रीथिंग भी हो गया, यहाँ का लोड थोड़ा सा कम भी हो गया। तो बेसिकली किसके लिए होगा ये, हम लोगों ने लोड को बैलेंस किया। ठीक है, तो हैंडओवर का एक रीजन ये भी है कि हैंडओवर मे बी नीडेड फॉर दी लोड बैलेंसिंग, इफ देर इज मोर लोड इन वन सेल एंड अदर सेल इज हैविंग लेस लोड, देन दैट पर्टिकुलर यू नो सेल कैन टेक सम ऑफ द मोबाइल स्टेशन टू इट्स सेल टू हिज सेल, और के उनको सर्विस प्रोवाइड कर सकता है। तो ये बेसिकली लोड बैलेंसिंग के लिए भी आपका हैंडओवर यूज करते हैं। ठीक है, इस लाइन में आपको कुछ खास नहीं मिलेगा। आते हैं हमारे फोर पॉसिबल हैंडओवर्स, मतलब हमारे जो सिचुएशन पॉसिबल है, और वी कैन से दीज आर द टाइप्स ऑफ हैंडओवर्स इन द जीएसएम। ओके, यू नीड टू रिमेम्बर दिस, दिस इज दीज आर द वाइवा क्वेश्चन अगेन एंड विद द हेल्प ऑफ डायग्राम, या इट मे बी रिक्वायर्ड दैट यू जस्ट एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ द डायग्राम। ठीक है, तो वाइवा क्वेश्चन भी है,
और एग्जामिनेशन क्वेश्चन भी है, और बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, ठीक है। जस्ट एक बार फोकस करेंगे, अगर आपने डायग्राम को फोकस किया ना, देन यू विल अंडरस्टैंड एवरीथिंग। ओके, सो लेट अस कम टू द फोर पॉसिबल सिनेरियोज इन द जीएसएम, दैट इज हैंड ओवर सिनेरियोज इन द जीएसएम। दैट इज द फर्स्ट इज इंट्रा सेल्फ। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू कीप इन माइंड दैट व्हाट इज इंट्रा एंड व्हाट इज इंटर, एज यू ऑलरेडी नो बट स्टिल आई एम रिपीटिंग इट। इंट्रा सेल एंड इंटर सेल। इंट्रा मतलब अंदर के अंदर, जैसे बोले अपन बोलते हैं ना इंट्रा कॉलेजिएट फंक्शन है, ठीक है, या इंट्रा कॉलेजिएट स्पोर्ट फंक्शन है, तो मतलब के सॉरी हाँ इंट्रा मतलब के आपका जो है ना कॉलेज के अंदर ही है, मतलब जितनी भी टीम्स रहेंगी वो आपके कॉलेज में, कंप्यूटर की, इलेक्ट्रॉनिक्स की एंड फार्मेसी की एंड आर्किटेक्चर की एंड ऑल दैट, ठीक है। सो इंट्रा सेल, ठीक है, इंट्रा कॉलेज इट। सो इंट्रा कॉलेज में, इंट्रा कॉलेज मतलब आपके कॉलेज के अंदर का ही रहेगा। एंड द सेकेंड केस इज इंटर सेल। तो इंटर सेल मतलब बेसिकली यू आर गोइंग टू टेक एंड अदर अदर टीम्स फ्रॉम फ्रॉम आउटसाइड द कॉलेज इज गोइंग टू पार्टिसिपेट इन द एक्टिविटी, ठीक है। तो इंटर सेल एंड इंट्रा सेल बिकॉज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आगे चल के आपको यही चीज काम आने वाली। सो वी हैव फोर पॉसिबल सिनेरियोस। ओके, वन इज इंट्रा सेल हैंडओवर, ठीक है। तो सेल के अंदर होने वाला हैंडओवर है, दिस इज द फर्स्ट केस, मतलब आप सेल के बाहर नहीं जा रहे हो, ये आपका सेल। अरे भाई हमारे पास डायग्राम है ना, मैं डायग्राम से आपको बताऊंगा, ठीक है। फर्स्ट इज इंट्रा सेल, सेल के अंदर, ये आपका सेल नंबर वन, ये क्या हो रहा है, ये आपका सेल नंबर वन, ये आपका सेल नंबर टू। तो एक हैंडओवर फॉर एग्जांपल, तो सेल के अंदर ही जो आपका हैंडओवर होगा तो उसको हम लोग इंट्रा सेल बोलेंगे। इंटर सेल सेल के बाहर का बट बीएससी के अंदर का हैंडओवर है, इसके लिए यहाँ पर मेंशन किया है इंटर सेल है, मतलब सेल के बाहर का, मतलब सेल छोड़ के बाहर निकल रहा है लेकिन बीएससी एक ही है, ठीक है। उसके बाद में हम लोग बीएससी को भी छोड़ के बाहर निकल, दैट इज इंटर बीएससी बट इंट्रा एमएससी। ओके, मतलब एमएससी आपका चेंज नहीं होगा लेकिन बीएससी चेंज हो जाएगा। और लास्ट वाला है इंटर एमएससी हैंडओवर। इंटर एमएससी मतलब एमएससी भी चेंज हो जाए, मतलब एक एमएससी छोड़ के दूसरा एमएससी में जा रहा है, हैंडओवर हो रहा है, ठीक है। सो दीज आर दी फोर पॉसिबल सिनेरियोस ऑफ हैंडओवर इन जीएसएम। ओके, सो अभी चलो देखते हैं, ये पढ़ने से पहले आपको मैं डायग्राम दिखाता हूँ, ठीक है। सिंपल है, आप अगर डायग्राम देख के समझ जाएंगे आराम से, नॉट एन इश्यू। सो दिस इज द फर्स्ट केस ऑफ हैंडओवर, दैट इज इंटर सेल हैंडओवर। ओके, सो इंटर सेल हैंडओवर के अंदर आप देखो फर्स्ट वाला केस यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका मोबाइल स्टेशन है, तो आपका यही यही जगह पे लोकेट कर रहा है, मतलब यही जगह पे शिफ्ट हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल पहले यहाँ था, अब यहाँ से यहाँ पर चला गया, ठीक है। तो आपका जो मतलब हैंडओवर यहाँ पर बेसिकली तो होना नहीं चाहिए, मतलब इसको बोलना नहीं चाहिए, लेकिन एक सिनेरियो इसको भी रखा है, ठीक है, बिकॉज उनकी की लिंक थी, तो लिंक को कंटिन्यू करने के लिए बेसिकली उसको भी उसने ऐड किया, दैट इज इंटर सेल। तो यू आर इन द सेल, यू आर नॉट गोइंग एनीवेयर, सी यू कैन सी फ्रॉम दिस पर्टिकुलर डॉटेड एरो मार्क। ओके, सो यू आर इन द सेल ओनली। ओके, यू आर नॉट मूविंग आउट ऑफ दिस पर्टिकुलर सेल, दैट इज इंटर सेल। ओके, सॉरी इंट्रा सेल। ओके, द फर्स्ट इज इंट्रा सेल हैंड ओवर। ओके, योर मोबाइल स्टेशन इज गोइंग टू मूव फ्रॉम दिस पर्टिकुलर लोकेशन टू दिस पर्टिकुलर लोकेशन ओनली। इट मीन्स दैट द जो बीटीएस रहेगा वो सेम रहने वाला है, ठीक है। तो बीटीएस मतलब पहले क्या था, पहले पहले यहाँ था तो ये वाले बीटीएस से कनेक्ट था, फिर उसके बाद में यहाँ से यहाँ मूव हुआ तो भी ये वाले बीटीएस को कनेक्टेड है, ठीक है। सो दैट इज इंट्रा सेल हैंड ओवर, द फर्स्ट केस। ओके, सेकेंड इज इंटर सेल, क्या है आपका इंटर सेल इंट्रा बीएससी हैंड ओवर। मतलब इंटर सेल मतलब बेसिकली यू आर मूविंग आउट ऑफ द सेल, यू आर मूविंग आउट ऑफ द सेल बट द बीएससी इज गोइंग टू रिमेन सेम। ओके, मतलब आपके बीएससी की हद में रहेंगे आप लोग, ठीक है। चलो वापस आके देखते हैं, तो यहाँ पर आपका जो हैंडओवर जो हो रहा है वो यहाँ से आप यहाँ मूव कर रहे हैं, ठीक है। सी यहाँ से यहाँ जब मूव कर रहे हैं, क्या हो रहा है, चलो एक सेकेंड ना मैं इसको कर लेता हूँ। सो बेसिकली यू आर मूविंग फ्रॉम दिस पर्टिकुलर लोकेशन टू दिस पर्टिकुलर लोकेशन, ठीक है। तो आप यहाँ से यहाँ आपने मूव किया है, जब यहाँ से यहाँ मूव किए तो आपका सेल चेंज हुआ या नहीं, अरे बोलो ना, सेल चेंज हुआ आपका, आप सेल नंबर वन से सेल नंबर टू में चले गए। सो दैट इज इंट्रा सॉरी इंटर सेल, ये आपका हुआ कंप्लीट। और आगे क्या लिखा है, इंटर बीएससी, इंटर बीएससी मतलब दोनों सेल का क्या जो बीएससी रहेगा वो सेम रहने वाला है, ठीक है। तो देखो दोनों का जो बीएससी है वो सेम है, ठीक है। तो ये वाला बीटीएस जो है आपका, ये भी ये वाले बीटीएस से कनेक्टेड है
और ये वाला BTS भी ये वाले BSE से कनेक्टेड है, ठीक है। इट मीन्स कि आपका जो मोबाइल स्टेशन है विच हैज मूव फ्रॉम वन सेल टू अनदर सेल, सो बोथ द सेल्स आर बिलोंग टू सेम BSE, बोथ सेल बोथ द सेल बिलोंग्स टू द सेम BSE, दैट इज इंट्रा BSE, ओके। इट इज यू नो दिस इज द सेकेंड टाइप ऑफ हैंड ओवर जहां पर आपका सेल चेंज हुआ लेकिन BSE चेंज नहीं हुआ, ठीक है। अब आते हैं आपके थर्ड टाइप के, जहां पर आपका BSE भी मतलब BSE भी चेंज होगा लेकिन MSE चेंज नहीं होगा, ठीक है। आपका BSE चेंज हो रहा है लेकिन MSE नहीं चेंज होगा, मतलब उसके उसकी हायर अथॉरिटी। तो आपका फॉर एग्जांपल मूवमेंट हुआ, यहाँ से आपने मूवमेंट किए, यहाँ पर मूवमेंट किए, ठीक है। तो ये सेल से ये सेल में मूव हुआ, यहाँ से यहाँ जाने में क्या हुआ, दो आप समझ लो आपका ये वाला जो है, मैं थोड़ा आपको वो वापस हटा के बताता हूँ क्योंकि हर एक का सिनेरियो अलग अलग है, बस 2 मिनट लगेंगे, ठीक है। सो द थर्ड केस, चलो मैं थर्ड केस पहले यहाँ पर बता दूँ आपको। द थर्ड केस इज इंटर BSE, मतलब आप BSE के बाहर निकल रहे हो बट MSE, इंट्रा MSE, मतलब MSE के अंदर रहने वाले, ठीक है। तो MSE के अंदर लेकिन BSE के बाहर, तो आपके आपके दो BSE के बीच में समझ लो ये क्या हो रहा है, हैंड ओवर हो रहा है, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर कैसे हैंड ओवर हो रहा है। सो यू आर हैविंग यू नो मोबाइल स्टेशन, ओके। सो ये आपका जो मोबाइल स्टेशन है वो भैया यहाँ से कहाँ चले गए, यहाँ से इस पर्टिकुलर सेल में आ गए, ठीक है। अब ना जस्ट ट्राई टू फोकस दैट आपका सेल नंबर 1 और सेल नंबर 3 के बीच में हुआ है, बट दिस इज द यू नो यहाँ पर हमारे पास में केस डिफरेंट है। योर सेल नंबर 1 के अंदर पहले था, तो ये कौन से BTS को बिलोंग करता है, ये वाले BTS को बिलोंग करता है, ठीक है। और आपका ये जो यहाँ पर इस पर्टिकुलर सेल के अंदर आया है हैंड ओवर, मतलब ट्रैवल करके जो आया है, ये कौन से BTS को बिलोंग करता है, ये वाले BTS को बिलोंग करता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया फॉर एग्जाम्पल BTS X एंड दिस इज BTS Y, ठीक है। अब ये वाले BTS का जो BSE है वो कौन है, ये है BSE A, और ये वाले BTS का जो BSE है वो है BSE B, ठीक है। तो दोनों BSE अलग अलग हो गए, लेकिन दोनों BSE किसको बिलोंग करते हैं, MSE P को बिलोंग करते हैं, ठीक है। ट्राइंग टू जस्ट अंडरस्टैंड करो, कोशिश करो समझने की, बहुत सिंपल है, ठीक है। आप डायग्राम के थ्रू ही, इसलिए मैंने वहां पर जो लिखा हुआ था वो मैंने वो रीड नहीं किया, डायरेक्टली आपको डायग्राम पर लेकर आया हूँ, ठीक है। सो दिस इज द केस वेयर द BTS आर डिफरेंट, BSEs आर डिफरेंट बट MSE इज सेम, ओके। सो दिस इज द थर्ड टाइप ऑफ हैंड ओवर विच इज इंटर BSE, मतलब BSE के बाहर निकल गया, मतलब BSE आपका चेंज हो गया लेकिन आपका MSE नहीं बदला है, ठीक है। नाउ कमिंग टू द लास्ट वन, द लास्ट सेज इंटर MSE, मतलब आपका हैंड ओवर MSE के भी बाहर निकल गया है, ठीक है। तो चलो वापस देखते हैं क्या है, वापस इसको मैं डिस्कार्ड करके वापस से वो करता हूँ, ओके। सो चलो यहाँ से हम लोग का जो मोबाइल स्टेशन है दैट हैज मूव फ्रॉम दिस पर्टिकुलर सेल टू दिस पर्टिकुलर सेल, ठीक है। तो भाई सब हमारे मूव हुए हैं, यहाँ से मूव हो गए, घूमते घूमते पहुंच गए ये वाले सेल में, ठीक है। अब ये जो आपका सेल नंबर 1 और सेल नंबर 4, ठीक है, आई एम टॉकिंग अबाउट दिस वन ऑफ दिस सेल नंबर 1 एंड दिस सेल नंबर 4, ओके। सो इतना ट्रैवलिंग किया, तो ये कौन सा टाइप का हैंडओवर है देखते हैं हम लोग। ये वाला जो हमारा मोबाइल स्टेशन है जो कि सेल नंबर 1 में है, दिस सेल नंबर 1 के अंदर हमारा BTS 1 है, ठीक है, एंड दिस इज कनेक्टेड टू BTS नंबर 2 फॉर एग्जाम्पल, एंड दिस पर्टिकुलर BTS इज कनेक्टेड टू BBSE नंबर 3, ठीक है, एंड दिस BTS इज कनेक्टेड टू BTS नंबर 4 फॉर एग्जाम्पल। ना मैं जस्ट नंबरिंग इसलिए कर रहा हूँ ताकि हम लोग को समझ में आए। एंड ये वाला जो BSE हमारा, ये इस MSE को कनेक्टेड है जो कि MSE नंबर 5 है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। और ये वाला जो BSE है ये है MSE नंबर 6, ओके। तो यहाँ पर हमारा MSE भी अलग अलग हो गया, ओके। सो ये जो हमारा अगर हैंड ओवर होता है, यहाँ से यहाँ अगर हैंड ओवर करता है, सो वी कॉल इट एज इंटर MSE हैंड ओवर, ओके। सो दीज आर दी 4 केसेस वेयर द हैंड ओवर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ हैंड ओवर आर पॉसिबल इन द GSM, एंड दीज आर इंट्रा सेल हैंड ओवर, सेकेंड इज इंट्रा इंटर सेल इंट्रा इंट्रा BSE हैंड ओवर, देन उसके बाद में फिर इंटर BSE इंट्रा MSE हैंड ओवर एंड लास्ट में इंटर MSE हैंड ओवर, ठीक है। तो बस थोड़ा सा कंफ्यूजन वाली चीज है वो, लेकिन अगर आप थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करेंगे, थोड़ा ध्यान देंगे तो समझ जाएंगे, ठीक है। वापस आते हैं,
अच्छा, ये सब ये स्लाइड के अंदर वही लिखा हुआ है जो मैंने बोला हूँ, ठीक है? तो इसके लिए आप लोगों को एक बार पढ़ लेना, समझ जाओगे अगर आप लोग समझ गए हो तो। इंट्रा सेल हैंडओवर, इंटर सेल, इंट्रा बीएससी हैंडओवर, इंटर बीएससी, इंट्रा एमएससी हैंडओवर और इंटर एमएससी हैंडओवर, ठीक है? एंड जस्ट रिमेम्बर दैट डायग्राम जो हम लोग ने भी देखा है, ठीक है? डायग्राम, ठीक है? सो इफ देयर इज एनी क्वेश्चन फ्रॉम दिस पर्टिकुलर हैंडओवर टॉपिक फ्रॉम इन एग्जामिनेशन, देन इट मे बी और 5 मार्क्स के लिए शॉर्ट नोट्स लिखने आ सकती है या फिर 10 मार्क्स का कंप्लीट क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है? सो अगेन एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इन द जीएसएम पार्ट, ओके? सो यहाँ पर हम लोग रुकते हैं। आई होप आपको ये वाला टॉपिक समझ में आया हो, हैंडओवर वाला टॉपिक आपको समझ में आया होगा, ठीक है? अगर नहीं समझ में आया तो आप लोग मुझे नेक्स्ट लेक्चर में भी बता सकते हैं, विल एब्सोल्युटली विल गो थ्रू दैट पर्टिकुलर टॉपिक अगेन, ओके? अभी कम से कम रिप्लाई तो करो, समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोग को। हाउ विल कम टू दैट पीपल अंडरस्टैंडिंग और नॉट।